जाता है। बाद वक़्त क्या होता है, तो जैसे कुछ लोग ना स्मोक करते हैं, तो सिगरेट पीने के साथ-साथ जो गैस जो है ना वो अंदर वो ले जाते हैं मैदे के अंदर ना, तो वो भी एक गैस की सूरत में बर्फ होके बाहर आता है। तो जो मेन वजूहात में से वो है बेसिकली मैदे की सोज़िश होना। तो सोज़िश की वजूहात मैंने 3 बता दी, स्पाइसी खाने हो गए, एनसेड्स हो गए, दर्द की दवाइयाँ और इन्फेक्शन। इसके साथ-साथ बाकी जितनी भी हैबिट्स हैं, ये भी लाज़मी हमें उसको देखना चाहिए। तो उस लिहाज से तमाम प्रॉपर तरीके से अगर हम हर चीज़ मेंटेन करें तो इससे आप बच भी सकते हैं, और जो डिज़ीज़ेज़ अंडरलाइन है मैंने बताई हैं, उसके लिहाज से वो प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाएँ, ताकि उस लिहाज से वो उससे मुकम्मल आपको निजात मिल सके, आप बिल्कुल सेहतयाब हो सकें। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया।